अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज आप लोग के लिए रेसिपी है समोसे की वर्कियों की और चिकन समोसा की। समोसों की शीट्स की रेसिपी मैं आप लोगों के साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। उसकी डिटेल वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो आई बटन पे क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक डाल दूँगी, आप वहाँ पर इन वीडियोज़ का लिंक देख सकते हैं। तो आप सब ने मेरी समोसा पट्टी की रेसिपी को बहुत पसंद किया था, तो इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बार फिर समोसा पट्टी बनाने का तरीका शेयर करूंगी और आप इन्हें किस तरह बनाकर फ्रीज़ कर सकते हैं तो वो भी आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले समोसा पट्टी बनाने के लिए आप अच्छी क्वालिटी का, अच्छे ब्रांड का मैदा यूज़ करें। तो यहाँ पर मैंने 3 कप मैदा यूज़ किया है और इसमें 1 टीस्पून ऑयल डाल रही हूँ और साथ ही 1 टीस्पून नमक डालकर मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका सख्त आटा गूँधूँगी। जो आटा है वो आपने नरम नहीं गूँधना, जैसे रेगुलर हम घर में चपातियाँ बनाने के लिए आटा गूँधते हैं तो वो थोड़ा नरम होता है, तो उससे सख्त आप इसको गूँधेंगे। गूँधने के बाद आप इसे तकरीबन आधे घंटे के लिए छोड़ दें रेस्ट करने के लिए। आधे घंटे के बाद फिर आप इसके दरमियाने साइज़ के या स्मॉल साइज़ के पेड़े बना लें और पेड़े बनाने के बाद फिर आपने इनको स्मॉल पूरियों के साइज़ का बेल लेना है। तमाम पेड़ों को पूरियों के साइज़ का बेलने के बाद अब आप एक पूरी लेके उसके ऊपर ऑयल लगा लें। किनारों पे भी अच्छे से ऑयल लगाइएगा ताकि जब ये समोसा शीट्स बन जाएं तो आपको इन्हें खोलने में आसानी हो। इसके बाद इसके ऊपर थोड़ा सा खुश्क मैदा स्प्रिंकल करें और इसके ऊपर दूसरी पूरी रख दें। इसी तरह आप सेम स्टेप रिपीट करते हुए 4 का या 6 का सेट बनाएंगे। अगर आप बिगनर्स हैं या फर्स्ट टाइम समोसा शीट्स ट्राई कर रहे हैं तो मैं रेकमेंड करूँगी कि पहले आप 4 का सेट बना के इन समोसा शीट्स को ट्राई करें। सेट बना लेने के बाद थोड़ा सा खुश्क मैदा स्प्रिंकल करें और रोलिंग पिन यूज़ करते हुए आप इनको लंबाई में बेल लें। मेक श्योर कीजिएगा कि आप इनके किनारों को भी बेलेंगे ताकि इनके किनारे मोटे ना रह जाएं। समोसा शीट्स को बेलने के बाद बेकिंग ट्रे ले लें, उसे आप ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा और ये शीट्स अब आप बेकिंग ट्रे में रख दें। और इसके बाद जो इसकी टॉप लेयर है इसको आप ऑयल से ग्रीस कर लेंगे, क्योंकि हमने इसे ओवन में बेक करना है तो इसकी जो टॉप लेयर है वो हार्ड ना हो जाए, इसलिए हम ये स्टेप करेंगे। अब आपने इस ट्रे को ओवन के सेंटर में रख के बेक करना है और ओवन को आप पहले से ही प्री हीट कर लेंगे 375 डिग्री फ़ारेनहाइट पे। और आप इसे इतनी देर के लिए बेक करेंगे कि जब आप देखें कि इसकी टॉप लेयर फूलने लगी है तो आपने इसे ओवन से निकाल लेना है। तकरीबन 7 से 8 मिनट लगते हैं इसे ओवन में। और निकालने के बाद आपने फ़ौरन इन शीट्स को अलग कर लेना है। इन शीट्स का ठंडा होने का आप वेट नहीं करेंगे, वरना क्या होगा कि ये शीट्स आपस में चिपक जाएंगी और आसानी से खुलेंगी नहीं। तो बहुत आसानी से ये शीट्स जो हैं एक दूसरे से अलग हो जाती हैं और आप देख सकते हैं कि बहुत ही बारीक समोसे की पट्टियाँ बनी हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट होती हैं, हार्ड नहीं होती। इसी तरह पर आप तमाम शीट्स को अलग कर लेंगे और इसके बाद जितने साइज़ का आप समोसा बनाना चाहते हैं, लार्ज साइज़ का या स्मॉल, उतने साइज़ की आप समोसे की पट्टियाँ काट लेंगे। तो मैं थोड़े लार्ज साइज़ के समोसे बनाती हूँ तो उस हिसाब से मैं 3 इंच समोसा पट्टी की चौड़ाई और 10 से 12 इंच समोसा पट्टी की लंबाई रखती हूँ। तो इस तरह पर आप पट्टियाँ काट लें। ये देखिए समोसा पट्टियाँ यहाँ पे तैयार हैं। अब आप इन्हें अगर फ्रिज में रखना चाहते हैं तो आप मलमल का कपड़ा लेकर इन्हें उसमें अच्छे से लपेटें। उसके बाद आप या तो ज़िप लॉक बैग ले लें बड़े साइज़ का, अगर वो नहीं है तो फिर आप क्लिंग रैप से इनको अच्छे से रैप कर लें ताकि इन्हें हवा ना लगे, क्योंकि अगर इन्हें हवा लगेगी तो ये फिर ड्राई हो जाएंगी। तो आप इसे 1 से 2 वीक के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। और जब आपने समोसे बनाने हों तब आप इन्हें 3 से 4 घंटे पहले फ्रिज में से निकाल लें ताकि ये रूम टेम्परेचर पे आ जाएं और उसके बाद फिर आप इनके समोसे बनाकर इन्हें आप 3 से 4 महीने के लिए फ्रीज़ कर सकते हैं। तो मैंने कभी ये शीट्स बनाकर फ्रीज़ नहीं की हैं, हमेशा इसी तरह इनको कवर करके फ्रिज में रखा है और इनकी फीलिंग्स बनाने के बाद फिर मैंने इनको फ्रीज़ किया है। तो ये देखिए इस तरह से बहुत अच्छे से इनको मैंने रैप कर लिया है और अब मैं इन्हें फ्रिज में रख दूँगी। तो इन्हीं समोसा शीट्स के साथ मैं आपको चिकन समोसा बनाने की रेसिपी दूंगी। चिकन समोसा बनाने के लिए आपको चाहिए 1/2 टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च, 2 टीस्पून कुटा हुआ ज़ीरा, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1/2 टीस्पून गरम मसाला,
1/4 कप हरा धनिया, नमक 1 टीस्पून या हस्बे जायका, 2 से 3 हरी मिर्चें बारीक चॉप हुई हुई, और ½ टीस्पून आपको लाल मिर्चों का पाउडर चाहिए होगा। 600 ग्राम आपको बोनलेस चिकन चाहिए होगा, जिसको कि आप लहसुन अदरक डाल के बॉईल कर लेंगे, और बॉईल करने के बाद आप इस तरह इसे छोटे छोटे पीसेस में श्रेड कर लेंगे। और इसके अलावा आपको 2 दरमियाने साइज़ के प्याज चाहिए होंगे, जिन्हें आपने बारीक चॉप कर लेना है। अब सबसे पहले एक फ्राई पैन में 3 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डालें और फ्लेम को आप दरमियानी आंच पे ऑन कर दें। इसके बाद इस पे कूटा हुआ ज़ीरा डाल के इसे 10 से 15 सेकंड के लिए भून लें। जब ज़ीरे की इसमें से खुशबू आने लगे तब आप इसमें चॉप हुई हुई प्याज डाल दें, और प्याज डालने के बाद अब आप इसे 1 मिनट के लिए पकाएंगे। आपने प्याज को गोल्डन कलर नहीं देना, बस आपने इसे इतना ही पकाना है कि प्याज सॉफ्ट हो जाए। जब प्याज सॉफ्ट हो जाए तब आप इसमें ऐड करें कुटी हुई लाल मिर्च, कुटी हुई काली मिर्च, गरम मसाला, लाल मिर्चों का पाउडर, नमक और चॉप हुई भी हरी मिर्चें डालकर आप इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें और इसे दरमियानी आंच पे 1 मिनट के लिए भून लें। अच्छी तरह से भून लेने के बाद अब आप इसमें श्रेड हुई हुई चिकन शामिल कर दें और साथ ही इसमें हरा धनिया भी डाल दें। इसके बाद इन तमाम चीज़ों को आप बहुत अच्छी तरह से मिक्स करें, और मिक्स कर लेने के बाद इस फिलिंग को आप एक बार ज़रूर टेस्ट करें। अगर आपको इसमें नमक या मिर्च कम लगे तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारी समोसे की फिलिंग तैयार हो गई है। अब आप चूल्हा बंद कर दें और इसे किसी खुले बर्तन में डाल दें ताकि ये कम्प्लीटली ठंडी हो जाए। जब ये फिलिंग ठंडी हो जाएगी तब हम इसके समोसे बनाएंगे। तो समोसों की फिलिंग हमारी तैयार हो गई है, तो उसे मैंने ठंडा होने के लिए रखा हुआ है। और ये वही समोसा शीट्स हैं जो कि मैंने अभी आपको कुछ देर पहले बनाना बताई हैं। इनको मैंने तकरीबन 3 दिन पहले बनाया था और आज मैं इनके समोसे बना रही हूँ, और आप रिज़ल्ट ख़ुद देखें कि ये कितनी सॉफ्ट हैं। ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं हुई हैं और बहुत ही क्रिस्पी मज़ेदार समोसे बनते हैं इन शीट से। तो आप लोग ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। तो समोसे बनाने के लिए आप एक समोसे की वर्की ले लें और इसे इस तरह से हाफ में फोल्ड करें। अब इसे एक बार फिर इस तरह फोल्ड करें तो ये कोन की शेप बन जाएगी इस तरह पर। अब इसके अंदर आप फिलिंग डालेंगे। फिलिंग आप जितनी पसंद करते हैं उतनी आप डालें। मैं इसमें तकरीबन 1.5 टेबल स्पून फिलिंग डाल रही हूँ। फिलिंग डालने के बाद फिलिंग को आप थोड़ा सा प्रेस करें अंदर की तरफ को। इस तरह पर अब आप इसको फोल्ड करेंगे। एक बार फिर इसे इस तरह फोल्ड करें, और जो इसका लास्ट पार्ट है इसको आपने सील करना है। तो सील करने के लिए आप 2 टेबल स्पून मैदा लेके इसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसकी पेस्ट बना लें, और वो आप इस पे इस तरह से लगाकर समोसे को बंद कर दें। इसी तरह पर आप तमाम समोसे बना लें। और आप समोसों का साइज़ देख सकते हैं कि लार्ज है। अगर आप मीडियम साइज़ के समोसे बनाना चाहते हैं तो फिर समोसा पट्टी को आप 2 इंच की चौड़ाई पे काटेंगे तो दरमियाने साइज़ के समोसे बन जाएंगे। तो अगर आप इन समोसों को फ्रीज़ करना चाहते हैं तो इसे इस तरह ट्रे में रख कर आप इन्हें फ्रीज़र में रख दें ओवरनाइट के लिए, या 6 से 7 घंटे के लिए इन्हें फ्रीज़र में रख दें। और जब ये फ्रीज़ हो जाएं तब आप इनको निकाल कर ज़िप-लॉक बैग में डाल के दोबारा से फ्रीज़र में रख दें। और जब आपने इनको फ्राई करना हो तो आप इन्हें 2 से 3 घंटे पहले निकाल लें, या फिर इनको निकाल के आप डीफ्रॉस्ट करें और इन्हें फ्राई कर लें। कुछ समोसे मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। तो एक पैन में आप कुकिंग ऑयल डालें और उसे दरमियानी आंच पे गरम करें। जब ऑयल गरम हो जाए तब आप इसमें समोसे डाल दें।
समोसों को आपने दरमियानी आंच पे ही फ्राई करना है, इसे आपने तेज़ आंच पे फ्राई नहीं करना। और 2 से 3 मिनट के बाद आप इसकी साइड चेंज कर दें। आपने इन्हें लाइट गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है। जब दोनों साइड पे अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए तब आप इनको निकाल लें। तो ये देखिए समोसे यहाँ पर फ्राई हो चुके हैं, इनका कलर भी बहुत अच्छा आया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब आप इनको पेपर टॉवल पे निकाल लें और इन गरम गरम समोसों को आप हरे धनिया पुदीने की चटनी या केचप के साथ सर्व करें। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही मज़े के समोसे बनते हैं, इनकी जो शीट्स हैं वो बहुत ही क्रिस्पी हैं और अंदर की जो फीलिंग है वो भी बहुत टेस्टी है। तो ज़रूर ट्राई करें और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं और आप मेरे वर्क को अप्रिशिएट करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरी रेसिपीज़ को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह एक और नई रेसिपी के साथ आऊँगी। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।